हेलो फ्रेंड्स आसतु जानिबा रिंग रे बेस जाली केमिति तैयारी करा जाए। आपन जदि जानिचंती वीडियो स्किप कर दियंतु। जो माने जानिबा को इच्छा रखचंती वीडियोटी आरंभ ରୁ शेष पर्यंत देखंतु। वीडियोटी भलो लागिले लाइक करिवे, चैनल टे नुआ थिले सब्सक्राइब करिवे, ऑल नोटिफिकेशन देते। ऑल नोटिफिकेशन दबे देले कोन बना जेबे हम वीडियो पके प्रथमे आपन पाखर नोटिफिकेशन पहुंच जिवो। चलंतु मु आपन समय नष्ट करबिनी, वर्तमान पे आपन काम साइड नै जाउछि। देखंतु वर्तमान पे रिंग तैयारी करा जाउची। रिंग रे जाली केमिति बाइडिंग करिवे देखंतु। वर्तमान पे रिंग तैयारी सरी जाइची। आगो को देखंतु डबल बेस जाली रिंग रे केमिति बाइडिंग करा जाउची। प्रथमे आपण को चारोटी रिंग संपूर्ण भावे बाइडिंग करि दियंतु। बाइडिंग करि सारिबा परे चारोटी रिंग को बाइडिंग करि सारिबा परे तापरे आपण तल ऊपर करी बा अल्टरनेट करंतु। अल्टरनेट करी गोटे जगार केबे जो रिंग रे जॉइंट गुडी को रखंतु नाही, एपट सेपट कर रखंतु। रखी सारिया परे तापर जालीटी को आपण टिके ताको मापी दियंतु। मापे आपण 5 इंच दूरता रे मार्क कर दियंतु। 5 इंच दूरता रखले आपणकर 12 टू 12 आपणकर रहइबो 4 इंच। बाइडिंग करी देखंतु 5 इंच रे मार्क कले 4 इंच रे रहिबो। तापरे ऊपर रिंग गुडी भर्ती करी बाइडिंग कर दियंतु। देखंतु ये कोनोसी दुटी कटिंग जाली कि नहीं डबल जाली तैयारी करा जायनी। ये संपूर्ण रिंग रे तैयारी करा जाउची। देखंतु एपट सेपट आपनको बुले के हमें देखैबु। एमिति रिंग रे बेस जाली कैप जाली एमिति रिंग रे तैयारी करंतु। रिंग रे तैयारी कले आपण ढलाई की अधिक मजबूत दे थाए। आपण को 12 मीटर रड मिलुची। आपण कोनोसी कटिंग करबा आवश्यक नाही। रिंग केमिति तैयारी करंती आपण तो जानिचंती। आपण सेही सारे आपण 5 फुट 10 फुट जते जाली भी तैयारी करूचंती रिंग रे तैयारी करि परिबे।